वीरेंद्र भाई, मेरा घर तो बन गया, लेकिन मॉड्यूलर बाथरूम और प्लम्बरिंग का वर्क किससे कराऊं समझ नहीं आ रहा। बस इतनी सी बात, मैंने अपने घर में मॉड्यूलर किचन तो राहुल प्लम्बरिंग कॉन्ट्रैक्टर से डिजाइन कराया था। इनकी सर्विस बहुत अच्छी है। ये आपके बजट में फैंसी वर्क, मॉड्यूलर बाथरूम, किचन, इंटीरियर डिजाइन और प्लम्बरिंग का सारा काम बहुत ही जिम्मेदारी से करते हैं। सीपेज और लीकेज की गारंटी भी देते हैं। आप भी स्क्रीन पे दिए नंबर पर कॉल करो या एड्रेस पर विजिट करो।